आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि टाइपराइटर की स्पेलिंग क्या होती है। तो टाइपराइटर की स्पेलिंग होती है TYPEWRITER टाइपराइटर। और टाइपराइटर एक मैकेनिकल डिवाइस होता है जिसका इस्तेमाल टाइप करने के लिए किया जाता है पेपर पे कीज को प्रेस करके। और ऐसे कुछ एग्जाम्पल सेंटेंसेस समझ लेते हैं। पहले लोग दस्तावेज टाइपराइटर पर टाइप करते थे। People used to type documents on a typewriter in the past. मेरे दादाजी के पास एक पुराना टाइपराइटर है। My grandfather has an old typewriter. ऐसी ही और इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखते रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको मेरी मेहनत पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें।